भाई पानी ये धीरे देखो धीरे भाई, डालना। पानी डाल दूंगा। चलो अब कपड़े धो लेता ये हूँ। भी पूरा कर दे एक काम। भाई जल्दी जल्दी ईंटें ला। ये ले ये इतनी दीवार सारी से गिरा देगा ये, ईंटें। गिरा दी अबे वही साले मैं उसको दीवार तोड़। बना रहा हूँ और तू दीवार से ईंटें ला रहा। अरे यार ये मिट्टी कितनी भारी है। अबे साले मिट्टी मेरे ऊपर क्यों फेंक रहा। भाई इस मटके को धीरे धीरे उतारना। भाई टीवी को धीरे धीरे लेकर जाना।